हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल फैमिली फंडा सॉल्यूशन पर। फ्रेंड, मैं हूं नीलम और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक छोटी सी रेसिपी। तो फ्रेंड, इस रेसिपी को आइए देखते हैं। फ्रेंड, इस रेसिपी को हमने बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही झटपट बनाया है। ये ऐसी सब्जी है जिसे अधिकतर लोग नहीं पसंद करते हैं, पर आप इस तरह से इस रेसिपी को बनाएंगे तो आपके घर में सभी बच्चे और बड़े सभी बड़े चाव से खाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, उसके बाद आने वाली नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसकी जानकारी मिल जाए। और वीडियो को ढेर सारा शेयर और वीडियो को लाइक ज़रूर करें फ्रेंड, और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आइए जानते हैं इस रेसिपी को बनाने का तरीका। फ्रेंड, आज मैं बनाने जा रही हूँ यहाँ पर अरवी का भरता। अरवी का भरता बनाने के लिए हमने लिया है 500 ग्राम अरवी, जिसे हमने उबाल कर छील लिया है। फ्रेंड, अरवी लेते समय आपको ध्यान देना है कि अरवी दाग धब्बे वाली ना हो, क्योंकि दाग धब्बे वाली अरवी अच्छे से पकती नहीं है। पर ये अच्छी क्वालिटी की अरवी है, अच्छे से पक गई है से। और अब हम इसे चम्मच की सहायता से मैश कर लेंगे। तो फ्रेंड, हमने इसको चम्मच की सहायता से धीरे धीरे ऐसे दबाते हुए मैश करना है। आप हाथों से भी मैश कर सकते हैं। तो फ्रेंड, हमने अरवी को मैश कर लिया है। बनाने के लिए फ्रेंड हमने यहाँ पर लिया है एक पैन, जिसे हमने गैस पर रख दिया है और ये गर्म हो गया है। और हमने इसमें आधा छोटा कटोरी तेल डाला है। फ्रेंड, इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा डालना ज़रूरी है, क्योंकि तेल कम होने पर ये अरवी भरता नहीं बनता है। तो आपको तेल प्रॉपर डालना है। तो यहाँ पर हमने एक आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच जीरा और आधा छोटा चम्मच यहाँ पर हींग डाल रही हूँ। फ्रेंड, हींग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो आप हींग को थोड़ा कम डालें। ये मेन इंग्रेडिएंट है जो कि हमारे भरते को बहुत ही स्वादिष्ट बनाता है। तो ये तड़का हो गया है। अब हम इसमें मैश किया हुआ अरवी डाल देंगे और हम इसे कलछी की सहायता से चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे, ताकि इसमें तेल और जो भी हमने अजवाइन, हींग और जीरा डाला है उसका जो फ्लेवर है इसमें अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। इससे अरवी का भरता बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। फ्रेंड, जब भी आप अरवी का भरता बनाएं उसमें हींग और अजवाइन ज़रूर डालें। इसे हम अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं इसमें तेल भी अच्छे से ऑब्जर्व हो चुका है। अब हमने निकाला है आधा छोटा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच नमक। आप नमक अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। नमक डालेंगे, हमने दोनों को साथ में निकाला था इसलिए हमने दोनों को साथ में डाल दिया। अब हम इसमें कटी हुई हरी धनिया पत्ती डालेंगे और यहाँ पर हम 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। फ्रेंड, इसमें ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, बस आपको सिर्फ हल्दी, नमक और हरी मिर्च, हरी धनिया डालनी है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। किसी तरह के मसाले की ज़रूरत नहीं है इसमें। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब हम इसे कलछी की सहायता से चलाते हुए बराबर से मिक्स कर देंगे, ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और जब ये पकने लगेगा तो इसका फ्लेवर और ज़्यादा अच्छा आने लगेगा। तो हमने सारी चीज़ों को मिक्स कर दिया है। अब हम इसे पक लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, नीचे की तरफ से अच्छे से पक गया है। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं, ताकि अंदर का जो कच्चा भाग है वो बाहर आ जाए। इस तरह से हम इसे चलाते हुए पकाएंगे। ये देखिए, पहले से कलर कितना चेंज हो गया है, कितना अच्छा कलर लगने लगा है और ये काफ़ी हद तक पक चुका है, लेकिन इसे थोड़ी देर हम और पकाएंगे बनेगा। तो फ्रेंड देखिए, हमारा अरवी का भरता लगभग रेडी हो चुका है। ये अरवी के भरते को इस तरह से पकाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फ्रेंड, क्योंकि ये जितना लाल होते हुए ये पकेगा उतना ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट लगेगा। तो अब हमारा भरता रेडी हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड, कितना अच्छा लग रहा है इसका कलर देखने में, और ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। मुझे भी अरवी बिल्कुल पसंद नहीं थी, लेकिन जब से मैं अरवी को इस तरह से चोखा बनाने लगी, ये मेरे घर में बच्चों को भी पसंद आता है, बड़ों को भी, और मैं भी इसे बहुत ही अच्छे से खाती हूँ।
तो आपको भी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी फ्रेंड। तो वीडियो को जल्दी से लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद फ्रेंड नोटिफिकेशन बेल पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसकी जानकारी मिल जाए। और ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।